ओडिशा माटी रे अणओडिया राजुती मन इच्छा करुचंती काम स्थायित्व को नहीं उठिला प्रश्न। एनएचएम पक्षरु निर्माण हेउची भोगराई ब्लॉक अंतर्गत श्रद्धापुर हॉस्पिटल कोठा निर्माणाधीन कार्य व्यापक अनियमितता हेउथवा अभियोग करी काम बंद करिचंती स्थानीय बासिंदा। 1.5 कोटी टंकार काम बिहार एक ठिकादार संस्था करुची। काम रे अति निम्न मानर सामग्री व्यवहार हेउची। कंक्रीट पिलार फाटी जाउची। बारंबार कहिबा परे भी ठिका संस्था न शुणिबारु स्थानीय लोक काम बंद करबा निष्पत्ति नैचंती। प्रथम प्रथम आनिक आम इटा आनिक से लगे भल इटार कम होता तापर सब 3 नंबर फालतू इटा जहाँकि पायखाना हबार योग्य भी नहीं से इटार आसिक कम कर बंद बंद कर बर्तमान जहाँ पदक्षेप जेई आसतु जेई आसला जहाँ पैसा हम आम देखा। ठिका संस्था सुपरभाइजर निजे स्वीकार करचंती निर्माण व्यवहृत इटा 70 भाग भल 30 भाग खराब। लिखित अभियोग पाइबा परे उपरिस्थ अधिकारी को जणाइबे। निर्माण अवधि सरिलानी काम सरी नाही फलक मध्य लगा जाई नाही। 2023 रु आरंभ होइतुवा काम 2024 जून ने सरीबा को समय धार्य होइथिला। सेपटे ठिका संस्था मनमानी जोगु डाक्तरखाना कोठार स्थायित्व को नहीं उठिछि प्रश्न। प्रकल्प आरंभ है नियम अनुसार गोटे फलक लगे केते टंका किस सेटा समस्त अवगत कलापर इटा गाँटा हबार कथा किंतु से भाया नईटा हवा माने नियम बहिर्भूत कार्य होती तेणु फलक लागू एवं केते टंका उल्लेख हो जे आसिक समस्त कथा आम मान अवगत करेले जाई गाँथा आरंभ हो। सुनाटा को 75 काटले से भांगी जाव से किसी असुविधा नहीं कि जानुची इटा जो कच्चा अच्छी कोण डाक भांगी जाऊँगी मुझे देखली अवश्य से किसी ना कि जो सुखागुड़ा माल अच्छे जोड़ा आप जो टाइप कहते लोक पथर भी 10 थर काचिदे पथर भी भांगी जाव रूल जोड़ा जोड़ा आप जो जी आसो कहते 10% भल आसा रूल एगेन्स्ट 10% भल आसनी 70% भल आस 30% खराब आसते। काम बंद रहिबो विभागीय जंत्री आसी कामर सूचना फलक लगेबा सह व्यवहृत इटा परिवर्तन करिया परे काम हेबो बोली कहिसथि स्थानीय बासिंदा। जलेश्वर सुशांत मंडल का रिपोर्ट कनक न्यूज।